गुण चरण सरोज विजय निज मुख सुधार बरनौ रघुवर विमल यशो दायक फल चार। गोचर तन जानिके सुमिरो पवन कुमार बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हर कलेश विकार। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपीश तिहुँ उजागर। राम दूत तुलित बल धामा अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम बजरंगी सुमति के संगी। कंचन बरन विराज सुबेसा कानन फल केसा। हाथ गदा विराजे कांधे शंकर सुमन केसरी नंदन प्रताप महाजगवंदन। विद्यावान गुणी चातुर राम काज करिबे को आतुर। प्रभु चरित्र सुनिबे को रसिया राम लखन सीता मन बसिया। सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा विकट रूप धरि लंक जरावा। भीम रूप धरि असुर संहारे रामचंद्र जी काज सवारे। लाए सजीवन लखन जियाए रघुवीर हर्ष उर। रघुपति कीन्ही बहुत बड़ाई तुम प्रेम संभाय। सास बदन तुमरो रित गावे श्रीपति कंठ लगावे। सनकादिक ब्रह्मादि मुनीसा नारद सारद सहित यम कुबेर दिक्पाल गुरुनाथे। कवि कोविद कहि सके कहाते तुम प्रकार सुग्रीव कीन्हा। राम मिलाए राजपद दीन्हा। तुमरो मंत्र विभीषण माना लंकेश्वर भय सब जग जाना। जुग सहस्र योजन पर भानु लील्यो ताहि मधुर फल जानु। प्रभु मुद्रिका मेलि मुख माहि जय अजय नाहि। दुर्गम काज जगति के जेते सुगम व्रत मधुर तेते। राम दुआरे तुम रखवारे होत न ज्ञान पैसारे। सब सुख है तुम्हारी शरणा तुम रक्षक काहू को डरना। आपन तेज समारो आपै तीनों लोक हांकते कांपे। भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जो नाम सुनावे। नासे रूप रस राज पथ हनुमत वीरा। संकट ते हनुमान छुड़ावे विक्रम बचन ध्यान जो लावे। सब पर नाम तपस्या राजा तिनके काज सकल तुम साजा। और मनोरथ जो कोई आवे सोई अमित जीवन फल पावे। चारों जुग परताप तुम्हारा है कर सिद्ध तुम्हारा। साधु संत के तुम रखवारे सुन नंदन राम दुलारे। अष्ट सिद्धि नौ के दाता असुर दीन जानकी माता। राम रसायन तुम्हारे पासा सदा रहो रघुपति के दासा। तुमने भजन राम को पावे जन्म जन्म के दुख बिसरावे। अंत काल रघुवर पुर जाई जहाँ जन्म भक्त कहाई। और देवता चित्त न धरई हनुमत से सर्व करे। संकट कटे मिटे सब पीरा जो तुम्हें हनुमत बलवीरा। जय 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 हनुमान गोसाई कृपा करो गुरुदेव की नाई। जो सत बार पाठ कर कोई छूटे महान सुख होय। जो पढ़ हनुमान चालीसा होय सीता की गौरीसा। तुलसीदास सदा हरि चेरा कीजे नाथ हृदय। पवन तनय संकट हरण मंगल मूर्ति रूप राम।